हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे खांसी की बेस्ट दवा के बारे में। यदि आपको बलगम वाली खांसी है या सांस फूलती है या गले में खराश है तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेस्पिरा 100 ml सिरप का ये दवा छाती की जकड़न, बलगम, छींक और नाक बहने में आराम देती है। इसकी कीमत 25 रुपये है और ये सबसे सस्ती और सभी मेडिकल पर आसानी से मिलने वाली दवा है। अब हम देखते हैं इस दवा के यूज। अडल्ट लोग 10 ml 3 समय ले सकते हैं और 5 से 10 साल के बच्चों को 5 ml 2 समय दें। यदि आप धूम्रपान करते हैं या अल्कोहल पीते हैं या आप प्रेग्नेंट हैं तो डॉक्टर की सलाह से इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं। अब हम देखते हैं साइड इफेक्ट। यदि आप इस दवा का ज़्यादा डोज लेते हैं तो शरीर पर लाल चट्टे, जी मचलाना और उल्टी होना हो सकता है। वैसे ये दवा बहुत अच्छी है। मैं भी सर्दी खांसी में इसी दवा का प्रयोग करता हूँ। मैं आपके लिए ऐसी और वीडियो लेकर आऊँगा। तब तक के लिए बाय बाय।